आज मैं अपने बुआ के घर आया था। सुबह हम लोग खेत पर गए तो बुआ ने बताया कि खरबूजे की फसल बोई थी, लेकिन बहुत सारी खराब हो गई हैं। ज्यादा गर्मी और कम पानी के कारण जमीन में पानी भी कम है। आज ककड़ी की तुड़ाई चल रही है और आज ही मंडी जाएगी। धूप भी बहुत पड़ रही है, लेकिन किसान को तो काम करना पड़ेगा। और आप सब लोग मेरे खेत पर आए, खरबूजे और ककड़ी खाना चाहते तो जरूर आए।